तो मेरे भाइयों राम राम, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। आज का वीडियो हमें करोल बाग में जाके बनाना है। वैसे तो यहाँ से अभी पहले मैं निकलूँगा और हमें रास्ते में सौरभ भाई भी मिलेंगे। तो उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि हम करोल बाग जा क्या मतलब किस लिए जा रहे हैं हम। तो करोल बाग हम जा रहे हैं, हमारे इसके ना नीचे डी कैट लगा हुआ है एग्जॉस्ट में, तो इसमें से हम डी कैट हटाएँगे तो हमारा ये पूरा फुल सिस्टम हो जाएगा बाइक। तो मैंने सोचा कि चलो भाई ये करवा के आते हैं, और इसकी सर्विस भी है और इसमें क्लच प्लेट भी, आपको पता है कि गाड़ी भाग नहीं रही तो क्लच प्लेट भी इसमें डलवाना है। क्योंकि संडे राइड में हारता हूँ ना, तो उसमें मेरे को बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता बाइक चलाने में। तो मैंने सोचा इसका क्लच प्लेट भी डलवाया जाए और इसका जो डी कैट है वो भी हम हटवा दें। तो उसके बाद हमारी गाड़ी पूरी हवाई जहाज़ बन जाएगी। हवाई जहाज़ तो अभी भी है मेरे भाइयों। तो पहले बिना किसी देरी के हम पहले करोल बाग पहुँचते हैं। सौरभ भाई भी डायरेक्ट करोल बाग में आ रहे हैं और रास्ते में चलते चलते आपसे बात करते हुए चलते हैं। तो मेरे भाइयों सीन ऐसा है कि 2-3 दिन से मौसम भी काफ़ी ज़्यादा प्यारा हो रहा है। भले ही गर्मी है बट धूप नहीं है। तो मैंने सोचा कि आज हम चलते हैं और अपना गाड़ी का जो भी काम है वो हम करवा लेते हैं। क्योंकि इस संडे भी हमारा राइड था, तो राइड हो गया कैंसिल हमारा बिकॉज ऑफ रेन। बारिश हो गया था काफ़ी ज़्यादा। तो हमारा सुबह हमारा पूरा प्लान सेटअप था, हम सारे बंदे रेडी थे जाने के लिए, एक दूसरे को कोऑर्डिनेट भी कर रहे थे। बट जैसे मैं 4 बजे उठा तो मैंने देखा कि अरे भाई यार बारिश हो रही है। मैंने क्या, सबने ही देख लिया, तो इसलिए हमारा राइड हो गया कैंसिल। बाकी इस संडे ऐसा कुछ ना हो, उम्मीद करता हूँ, तो फिर मज़ा आएगा हमें राइड करने में। क्योंकि गाड़ी का पूरा काम हो जाएगा तो भाई फिर तो मज़ा ही आएगा ना। क्योंकि भाई इसको मैं भगा नहीं पाता यार, संडे राइड में फिर मज़ा कहाँ आएगा। संडे राइड मारते हम गाड़ी भगाने के लिए। अरे यार इसका बेल्ट लगाना मैं भूल गया, हेलमेट का, तो वही लगा रहा हूँ मैं। लग गया भाई। देख रहा हूँ अभी भी पानी भरा है कहीं कहीं पे। बाकी ऐसा नहीं है कि इसका क्लच प्लेट पूरा खत्म हो गया, बट जो पावर मिलना चाहिए वो पावर नहीं मिल रहा। तो मैंने सोचा कि नहीं भाई, पहले इसका क्लच प्लेट का काम कराना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम जब जा ही रहे हैं तो अपना ये भी करेंगे। और हाँ दोस्तों, सौरभ भाई इसलिए आ रहे हैं, सौरभ भाई को भी अपना जो है उनका ना स्टॉक वाला आवाज़ आ रहा है। हालांकि उन्होंने अपने उसमें एरो का एग्जॉस्ट लगवा रखा है, बट उन्होंने नीचे से डी कैट वगैरह अपना हटा नहीं रखा, तो आवाज़ कहाँ से आएगा। तो वो कह रहे हैं कि चलो भाई मैं भी अपना करवा लेता हूँ। तो बाकी तो हम करोल बाग पहुँचते हैं और फिर दिखाएंगे आपको वहाँ पे क्या क्या काम करवा रहे हैं हम। वैसे मेरे को थोड़ा जल्दी जाना चाहिए था, शाम हो जाएगा, बट कोई बात नहीं। इतना भी टाइम नहीं होगा मेरे भाइयों कि लेट हो जाए हम काफ़ी ज़्यादा। भाई ये जाम के चक्कर में निकालने का भी मन नहीं करता यार बाइक। थोड़ा बहुत तो भगाने का मन करता है यार। बाकी दिनों में संडे को तो खैर पूरा मौका मिलता है, जितना मर्जी सूत लो। बट संडे के अलावा मज़ा नहीं आता, उतना भगाने को मिलता नहीं है। बाकी भाई हम लोगों का घर जिस तरफ है ना, तो उस चीज़ का थोड़ा सा फ़ायदा हो जाता है हमें। क्योंकि ना हमारा जो घर है वो दिल्ली, हरियाणा, यूपी, ये तीनों का मतलब तीनों हमारे पास है। 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर पे हम चाहे तो यूपी में आ जाएंगे और चाहे तो हम हरियाणा में चले जाएंगे। और अगर हम सेंटर में रहते हैं ना, मतलब साउथ दिल्ली में प्रॉपर रहते हैं बीच में, जैसे मालवीय नगर वगैरह साइड पे, तो भाई साहब उधर से भी 25 किलोमीटर, इधर नोएडा में, हरियाणा भी 25 किलोमीटर। बट सही है अपना। और ये मैं बोल इसलिए रहा हूँ क्योंकि ना मतलब कि हमें थोड़ा बहुत भगाने का मौका फिर भी मिल जाता है। क्योंकि यूपी से हम अभी यूपी से हम होते हुए जा रहे हैं, तो हमें मौका मिल जाता है थोड़ा बहुत भगाने का। रास्ता खाली रहता है क्योंकि रेड लाइट बहुत कम है इन रोडों पे।
ओ भाई हमारे उस साइड तो मतलब साउथ दिल्ली में तो भाई काफ़ी ज़्यादा रश होता है एनी टाइम। और ये भाई हम नोएडा से निकलते हुए अब हम दिल्ली में घुस जाएंगे। और मेरे भाई हम जा रहे हैं करोल बाग में बंगाली दादा के पास, क्योंकि बंगाली दादा से मैंने पहली बात कर लिया था और उनके पास सारे सामान भी मिल जाते हैं। मासूम भाई के पास भी मिल जाते हैं, यानी कि मोटो किंग। बट बंगाली दादा से थोड़ी सी जान पहचान भी है मेरी पहले से, तो भाई बंगाली दादा के यहाँ पर ही हम काम कराते हैं। जब हमारी गाड़ी थोड़ी बहुत क्रैश हो गई थी यार, थोड़ी बहुत नहीं, वो बहुत क्रैश हो गई थी, तो उस टाइम पे भी बंगाली दादा के यहाँ पे ही करवाया था हमने। आप लोगों ने वीडियो देखा होगा, अगर नहीं देखा तो वो देख लो एक बार जाके। और भाई जो जो मतलब अपने यहाँ दिल्ली से देखता है वीडियो को, उन्हें पता होगा। देखो मैं किस लिए कह रहा था, ये इतना खाली मिलेगा नहीं तुम्हें सेंटर में, अपने साउथ साइड में इतना खाली मिलता ही नहीं है भाई। देख रहे हो तीनों लेजेंड गाड़ी आ जा रही है। आगे थार, स्कॉर्पियो, पीछे फॉर्च्यूनर। ये भाई का बैटरी हो गया डेड। बैटरी वाले में यार यही प्रॉब्लम है। पेट्रोल में तो ये है कि भाई पेट्रोल डालो, चलो खत्म हो गया तो कोई बात नहीं, बट आगे पेट्रोल पंप मिल जाता है। और भाई ये चार्जिंग वाले में तो बहुत बड़ा इशू है, ये चार्जिंग को लेके। देख रहे भाई क्या मस्त लग रही है ना ये। और पीछे लिखा है भाई सरपंच जी। गाड़ी का नंबर भी बड़ा मस्त है भाई। और भाई अक्षरधाम पहुंच गए हम, और यहाँ से खैर ज़्यादा दूर है नहीं। जल्दी पहुंच जाएंगे हम, अगर जाम ना मिला तो। पूरी बात बतानी चाहिए ना भाई, आधी अधूरी बताऊंगा फिर टाइम लग जाएगा।
और भाई हम अपने ISBT वाली रोड पे निकलते हुए बड़ी जल्दी पहुंच गए यार आज। बाकी भाई इसमें क्लच प्लेट डलने दो एक बार अपनी इस बाइक में, और उसके बाद तो फिर अपने सौरभ भाई की Z900 से एक ड्रैग रेस भी करेंगे और फिर इसे भगाने में भी मज़ा आएगा काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि भाई बहुत टाइम हो गया, मतलब उस हिसाब से भगा नहीं पाया जब से इसका जो अपना चैम्बर चेन वेन टूट गया था ना, तो उस टाइम से इसे भगा नहीं पाया और इसका क्लच प्लेट भी थोड़ा बहुत ख़राब हो चुका था। हाँ तो भाई मैं एक्साइटेड इसलिए हूँ, अपना फुल सिस्टम भी करवाना है तो उसकी आवाज़ सुनने के लिए भी, और दूसरी चीज़ अपना इसका क्लच प्लेट डल जाए और फिर इसको भगाने में मज़ा आएगा। इन दोनों चीज़ के लिए मैं एक्साइटेड हूँ। और बाकी मेरे भाई यहाँ से अब ना मैं आपको, खैर थोड़ा ज़्यादा दूर नहीं है, बस पास में ही है, तो मैं आपको करोल बाग में डायरेक्ट मिलता हूँ और फिर करोल बाग में दिखाता हूँ जो भी काम करवाते हैं इसमें, वो आपको करोल बाग में देखने को मिलेगा। भाई ये कटेगा भी नीचे से? नहीं कटेगा, कटेगा नहीं ये, जब कटने के बाद लगेगा ये बैंड पाइप। भाई एक बार स्टॉक में आवाज़ तो सुनाने दो यार इसका, सौरभ भाई एक बार स्टॉक वाली आवाज़ तो सुना दो यार। बिना उसकी कैसी आवाज़ आ रही है? करो ना, कोई नहीं अभी स्टार्ट तो करो भाई। ये भाई स्टॉक की आवाज़ है, अभी बंद कर दो भाई। अब ये लगने के बाद चेक करेंगे ना कितनी तेज आ रहा है। पूरा हेडर भी खुलेगा क्या इसका? अच्छा, कटिंग करने का बेल्ट वगैरह नहीं होगा ना? रेस तो सही है, ग्रिप बदलेंगे इसकी, जो ग्रिप है ना। सौरभ भाई फायर मारने वाला बना देगा इसे? अरे नहीं भाई, अरे एक आध जाला हटवा देते ना, फायर तुम्हारे पास तो वो भी है, DB किलर भी है, लगा देना। हाँ अरे यार एक निकलवा लो, और क्या आए हो तो करवा लो, फिर बार बार नहीं होता। फायर आएगा उसमें। हाँ हाँ भाई बता तो रहे हैं। बाकी भाई इसका हेडर ये रहा, और एक बार खुलता है, फिर खुलने के बाद दिखाते हैं आपको। इसमें भी क्लच प्लेट डलना है भाई। ये कटिंग चालू हो गई देखो। देखो भाई इसके अंदर वैसा जाला होता है, देखो ऐसा जाला होता है, और ये जाला निकल जाएगा आधा जब मारेगा इसमें से बैक फायर। घुमाना भाई एक बार इधर घुमाइयो। अभी तक तो बाहर नहीं आया यार, ये इतना ही बाहर आएगा, बाकी खींच के निकल जाएगा। निकालो और तीनों एक साथ आप करो आज। अब अंकल का तो कैसे छोटी वाली घुमा आ जाएगा। अच्छा वो जाला पूरा इस पत्ती से कवर होता है क्या पूरा? हाँ। भाई अपने इसका नंबर भी आ गया क्लच प्लेट खुलने का, और भाई लगा रहे हैं क्लच प्लेट। इस बार तो ले लो ना भाई वीडियो में। ले लो। पिछले बार ना भाई मना कर रहे थे, बोले थे मेरे को भाई वीडियो मत लो। मैंने क्यों, क्या हो जाएगा? तो बोल भाई बस ऐसी मैं वीडियो में नहीं आता कभी भी।
मैंने कोई बात नहीं भाई। क्या कह रहे हो? हाँ, बाकी अपना भी ढक्कन खुल गया भाई इसका, और यहाँ पे इसको काट रहे हैं। दोनों काम साथ में हो रहे। सौरभ भाई मुस्कुरा रहे हैं भाई खड़े खड़े। पिछली बार जब वहाँ पे हुआ था ना, तो इसको यहाँ लेके आए तो भाई इसके अंदर 2-3 प्लेट टूटी हुई थी क्लच की, तो भाई ने 2 प्लेट डाल दी थी अपनी तरफ से। और ये होता है भाई पूरा इसके अंदर, जितना वो मैं बता रहा था ना उतना ये पूरा होता है। अब सौरभ भाई इससे भी कम कटवा रहे हैं। अगर इतना कटवा लेंगे तो ज़्यादा बैकफायर मारेगी गाड़ी। खैर देखते हैं इतना कटने के बाद कितना लाउड होता है, क्या होता है। अभी तक तो हमें खुद नहीं पता कितना लाउड होगा ये, बाकी लगने के बाद ही पता चलेगा हमें। भाई अब ये लगने का टाइम आ गया, और लगने के बाद हम चेक करेंगे पटाखे इसके। बिना किसी चीज़ के डायरेक्ट ये फिट करेंगे, चिपक जाएगा ये बन जाता है। अच्छा, काम की चीज़ है ये, काम की चीज़ है ये अंदर चला जाएगा ना, तो पहले बॉन्ड लगाया जा रहा है उसको। अच्छा ये बॉन्ड है ये। टाइम आ गया सौरभ भाई आवाज़ सुनने का। पवन भी आ गया भाई देखते देखते यहाँ पे। भाई एक बार बिना एरो के इसकी आवाज़ सुन के देखते हैं कैसा लाउड है या नहीं है। और भाई ये तो पूरा जनरेटर बन गया। भाई यहाँ पे आराम से दुपक दुपक के काम कर रहे हैं, हमें बता भी नहीं रहे। भाई भाग नहीं रही थी बिल्कुल भी, मज़ा ही नहीं आ रहा था राइड पे। अब भागेगी ना? क्या है? अच्छा ज़्यादा पावर हो जाती है, पूरी नई जैसी फीलिंग आती है। क्लच प्लेट का तो रोल है पूरा। भाई इसका ऑयल फिल्टर ही है ना भाई ये? हाँ जी। तो ये हर सर्विस पे चेंज हो जाता है? कंपलसरी है ये। पक्की बात है। अभी अगर ये 2000 किलोमीटर चली हो सर्विस के बाद तो भी, कितनी भी चलाओ अगर सर्विस हो गई, गाड़ी का ऑयल चेंज होगा तो ऑयल फिल्टर कंपलसरी चेंज करना है। और इसी कंपनी का डलेगा दूसरा डलेगा? ऐसे डलवाओ जनरल पे ज़्यादा बढ़िया। यही वाला डलेगा ना मतलब? ये तो कंपनी से डला हुआ है, डलवाया नहीं आ सकता कंपनी का ही डला हुआ है। अभी तो सर्विस कराई थी इसकी, 1500 किलोमीटर भी नहीं चली। काला तो होता ही है भाई। तो दोस्तों बात ऐसी है, अब ना इसका हम लोग अंदर जो जाली होता है ना गुम्बद में लगा पड़ा, वो निकाल रहे हैं। क्या होता है वो? डीवी कलर होता है। हाँ जो भी है ना, फुल सिस्टम करवा रहे हैं अभी से। फुल सिस्टम करवा रहे हैं, आवाज निकाल रहे हैं। तो देखते हैं, अब पहले इसका साउंड सुना रहे हैं फिर बाद में सुनाएंगे। चालू कर भाई। बात ऐसी है, इसका क्लच प्लेट तो डल गया है, और अब क्या बोलते हैं इसका एग्जॉस्ट है ना, एग्जॉस्ट के बीच में जो डीपी किलर है वो हटा रहे हैं इसका पूरा। अभी काटेंगे भाई ये वाले, और उसके बाद काट के इसको पूरा निकालेंगे। निकालने के बाद जो उसमें साउंड आएगा वो हम आपको बाद में दिखाएंगे। भाई ये छोटा सा टुकड़ा तो निकल गया, ये रहा इतना सा। आवाज़ करेगा
ना ना अरे निकाल दो, पूरा निकाल दो भाई, जब कर रहे हैं तो पूरे शोर मचाना है। ये इतना सा निकला है, इसमें से अभी 3-4 भाग में होते हैं भाई इसका और ये रहा भाई एक और, ये भी निकल गया ले जा और ये हो गया पूरा खाली। तो भाई फाइनली हमारा हेडर फिट हो चुका है इसमें, और जो काम होना था वो सारा काम करवा के ले आया भाई। अब इसमें आवाज़ सुनने का टाइम है, पहले इसमें जो बाकी का बैंड पाइप है ये वाला ये लग जाए, उसके बाद सुनते इसका आवाज़। अब हो चुका है ये पूरा फिट। अब भाई एक बार स्टार्ट करिए पवन, चलो भाई कोई भी कर दो यार। अबे ये तो अभी साग मार रहा है। तेज करना। एक बार और एक बार। फायर फायर देखो फायर। तेज, शाबाश शाबाश शाबाश। तेज एक बार तेज, शाबाश। एक लाउड लाउड। तो भाई दोस्तों ये देखो, ये सौरभ भाई की, और ये अपनी Z800 वो 900 है, और ये बंगाली दादा की है 900। और तीनों कॉम्बिनेशन कैसा लग रहा है आपको एक बार ये बता देना। और तीनों के तीनों फुल सिस्टम है। एक बार इससे भी स्टार्ट कर दियो। एक बार आवाज़ सुनो इनका, मैं आवाज़ सुनाता हूँ एक बार आपको। सुनो दोस्तों कितना लाउड, और यहाँ देखो कितनी भीड़ हो गई, देख लो देख लो। टहल का मच गया साउंड से। तो भाई दोस्तों वीडियो को यहीं पे करते हैं एंड, और आपको वीडियो कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताना। पूरा पसीना पसीना हो गया पूरा शरीर, और बहुत ज़्यादा गर्मी भी है यहाँ पे। और आपने तीनों बाइक की साउंड तो सुन लिया, आपको कौन सी बाइक का ज़्यादा लाउड लगा ये भी बताना, और क्या कहते हैं तीनों बाइक का कॉम्बिनेशन कैसा लगा आपको ये भी बताना कमेंट करके। और बाकी दोस्तों यहाँ से शाम ज़्यादा हो गई है और पूरा फेस ब्लैक ऑयली हो गया, तो यहाँ से अब निकलते हैं घर को।